थोड़ी नेटवर्क प्रॉब्लम होगी इसलिए मेरा ब्लॉग 2 घंटे लेट। बाकी साहिल उठ चुका है, पीयूष अभी नहीं उठा है, पीयूष भी उठ चुका है। भाई देखो भैया पहले काम करते थे नापतोल में, नापतोल तो आपको पता ही होगा क्योंकि हमने बचपन में बहुत देखा है, बहुत भारी चीजें मंगाई हैं। तो उनको बेचना बहुत अच्छा आता है, तो बेचेगा। आईफोन बेचो तो क्या बेचो, तो आईफोन बेचो। देखिए इस आईफोन की सबसे बड़ी खासियत क्या है कि ये इंडिया के नंबर 1 ब्लॉगर सौरभ जोशी का आईफोन है। आपने बहुत सारे आईफोन देखे होंगे, बहुत सारे फोन देखे होंगे, लेकिन ये फोन जो है ना